किसान अपने ट्रैक्टर से घर लौट रहा होता है। तभी रास्ते में 5 बहनें अपने अपने भाई को राखी बांधने के लिए गांव जा रही होती हैं। बहनें किसान से गांव तक जाने के लिए मदद मांगती हैं। किसान सभी को अपने ट्रैक्टर पर बैठा लेता है। गांव जाते हुए रास्ते में एक नदी पार करनी पड़ती है। तभी पुल अचानक टूट जाता है और सब घबराकर चिल्लाने लगते हैं। तभी किसान का कबूतर उड़कर आता है और अपनी चतुराई से सभी को सुरक्षित नदी के पार पहुंचा देता है। अब सभी बहनें गांव पहुंच जाती हैं और अपने अपने भाइयों को राखी बांधती हैं। लेकिन किसान उदास होकर रोने लगता है। लाइक और सब्सक्राइब जो नहीं हुआ था।